बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही स्पेशल और हेल्दी डिश, पालक पनीर कोफ्ते। ये डिश सिर्फ टेस्टी ही नहीं बल्कि न्यूट्रिशन से भी भरपूर है। अगर आपको पालक पसंद है और पनीर का मज़ा लेना चाहते हैं तो ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी।